कुछ लोगों को सीजन बदलने पर, मौसम बदलने पर भी सर्दी जुकाम खांसी हो जाता है, और कुछ लोगों को स्वाभाविक रूप से खांसी होती है। कोई ऐसी चीज़ खा ली गई है जिसकी वजह से खांसी हो रही है, दही ज़्यादा खा ली गई, या फ्रिज का पानी ज़्यादा पी लिया, या और ठंडी चीज़ को ज़्यादा इस्तेमाल कर ली, उससे खांसी पैदा हो गई, जुकाम हो गया, और जुकाम से नाक बहेगा। और फिर हम क्या करते हैं कि इसके लिए दवाइयाँ ले लेते हैं बाहर से। जो दवाइयाँ लेते हैं वो जुकाम को ड्राई कर देता है। जो बह रहा था, जुकाम बाहर निकल रहा था, गंदगी बाहर निकल रही थी, उस गंदगी को हमने रोक दिया, वो गंदगी अंदर रुक गई, उसके कारण खांसी बढ़ गई। खांसी बढ़ने से हमारा कफ जो था वो कफ सूख गया, और कफ निकल नहीं रहा है, इसलिए परेशानी हो रही है। अगर कफ निकलता रहेगा तो परेशानी उतनी नहीं होगी। प्राकृतिक चिकित्सा, प्राकृतिक जीवन पद्धति रोग को जड़ से समाप्त करती है। उसकी जड़ को जब खत्म कर देगी तो रोग रहेगा ही नहीं। तो हम उसके लिए कुंजल कराते हैं। नमक का पानी पिलाया, गले में उंगली मारी और उस पानी को बाहर निकाल दिया, उससे कफ निकल जाएगा। जब कफ निकल जाएगा तो उसको शांति मिलेगी। इसके साथ साथ उसको फिर हम जलनेती कराते हैं। जलनेती से एक नाक से पानी दूसरे नाक को निकालेंगे तो जुकाम में बहुत फायदा होगा। रबर नेती या सूत्र नेती कराते हैं, एक तरफ से डालते हैं, मुंह में से निकाल देते हैं, 2-3 बार उधर से, 2-3 बार उधर से। ऐसा करने से हमारा नाक साफ रहेगा, नाक बहेगा नहीं, और जुकाम और खांसी में हमका अत्यधिक फायदा होगा। इसके साथ साथ हम ट्रंक बांध देते हैं, गर्म पानी की टब में लेटाते हैं, पानी पिला देते हैं, सर भिगो देते हैं, और गर्म पानी के टब में लेटा देने के बाद छाती पर पानी नहीं आता तो गर्म तौलिया भिगो के डाल देते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी उसके ऊपर डालते रहते हैं। उसके बाद उसी सुषम पानी से नहला देते हैं, दूसरे पानी से भी सुषम हो जाता है, उससे नहला देते हैं। ट्रंक बाथ जो है वो छाती में जितना भी कफ है उसे निकालने में सहायक है। स्टीम बाथ देते हैं, स्टीम बाथ देने में जितना भी कफ अंदर है, छाती में जमा है, वो शरीर में गर्म करेगा और सब उसको बाहर निकाल देगा। सोना बाथ ही काम करेगा। लेकिन इन सब उपचारों में जितने भी गर्म हैं, अगर सर्दी का मौसम है तो गुनगुना पानी पिला देते हैं, और गर्मी का मौसम है तो ठंडा पानी पिला देते हैं। और एनीमा अवश्य देंगे। एनीमा तो हमारा जो है वो सर्वोपरि है, सब रोगों की एक दवा, मिट्टी, पानी, धूप, हवा। इसलिए एनीमा जो है वो बहुत ही लाभ देने वाला, बहुत ही फायदा करने वाला है। नींबू पानी का भी देते हैं, नीम के पानी का देते हैं, अमलताश का दे देते हैं। और एनीमा लेने से ही व्यक्ति को काफ़ी आराम दिखाई देता है। रात तो गर्म पानी की बोतल छाती का सेक कर सकते हैं, हम दिन में भी देते हैं। छाती की लपेट गर्म, नीचे वाली सूती पट्टी गर्म पानी में भिगो के ऊपर वाली ऊनी पट्टी छाती पर लपेटते हैं, ताकि उसमें हमको अत्यधिक लाभ हो और जुकाम में हमको बहुत फायदा हो जाए। बहुत जल्दी जुकाम चला जाता है। और रात को नाक में सरसों का तेल या बादाम रोगन 2-2, 3-3 ड्रॉप डाल देते हैं, ताकि गला ठीक प्रकार से साफ हो जाए। लोकल स्टीम देते हैं। लोकल स्टीम में कपूर डाल करके या सफ़ेदे के पत्तों का या अजवाइन का उसको भाप देते हैं, उससे सारा कफ पिघल करके बाहर निकल जाता है। दोस्तों, तो एक्सपर्ट्स ने जो बताई वो ज्ञानवर्धक तो होगी और शायद आपको पसंद भी आई होगी। अब आइए डालते हैं एक नज़र फिर से थेरेपीज पर। कोल्ड एंड कफ के लिए थेरेपी।